भाई महिंद्रा ने क्या ही लॉन्च कर दिया है यार, XCV9 इसको बुलाते 32 लाख रुपए में डिलीवरी होना इसकी गाड़ी की स्टार्ट हो चुकी है। भाई इसकी लुक देख रहे हो आप, ये कहीं से लगती है भाई साहब कहीं से भी कि 32 लाख रुपए की गाड़ी है। आप इसका बूट स्पेस वगैरह देख रहे हो यार, 650 लीटर का बूट स्पेस, पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स और अंदर डिस्प्ले आप देखने जाओगे भाई 3 स्क्रीन, 1 2 3 यहाँ से लेके यहाँ तक भाई। कितना यूट्यूब चलाना है आपको, कितना नेटफ्लिक्स देखना है, कितने बड़े हार्डकोर हो, घर में टीवी में हर जगह आप देखना भाई। 32 लाख रुपए में क्या क्या बनाने लग गया भाई महिंद्रा। देखना डोर वगैरह पूरा, इसके पेडल देखना कितने तगड़े मिल रहे हैं, ये पूरी एम्बिएंट लाइटिंग, छत चमकती है, पैनोरामिक सनरूफ, वेंटिलेटेड सीट्स, सब कुछ ही दे दिया यार। कुछ तो छोड़ देते भाई टाटा वाटा के लिए भी।